السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بالعالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله بالعالمين یہ سورة آل عمران کی آیت نمبر 49 ہے 48 تک ہماری تفسیر ہوئی یہ آیت نمبر 49 ہے اس سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے تعلق سے آپ کے علم کا ذکر کیا گیا اور آپ کی فضیلت بیان کی گئی اس اعتبار سے کہ اللہ نے جو آپ کو علم شریعت عطا فرمایا علم ظاہر عطا فرمایا آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتاب و حکمت اور تورات و انجیل کا علم عطا فرمایا یہ ساری چیزوں کا ذکر تھا اب اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اور صفت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بیان فرماتا ہے وہ ساری صفات میں ایک اور صفت یہ کہ رسولاً الی بنی اسرائیل یہ بنو اسرائیل کی جانب رسول ہیں یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو یہ بنو اسرائیل کی جانب رسول ہیں اور بنو اسرائیل میں یہود آ گئے یہود یہی بنی اسرائیل ہیں تو اللہ نے ان کا بھی رد فرما دیا وہ یہودی کے جو آپ کو نبی و رسول نہیں مانتے اللہ نے ان کا رد فرمایا کہ یہ بنو اسرائیل کے رسول ہیں بنو اسرائیل کی جانب رسول بنا کر بھیجے گئے اور ہر زمانے میں آپ دیکھیں گے کہ کوئی نہ کوئی یعنی کہ نبی کسی نہ کسی قوم کے لیے آتا ہے کسی قوم کی طرف آتا ہے مبعوث کیا جاتا ہے ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کہ جو ساری کائنات کی طرف سارے عالم کی طرف آپ کو نبی و رسول بنا کر بھیجا گیا ورنہ تو ہر زمانے میں اس زمانے میں جو بھی نبی آتے تھے وہ کسی قوم کے لیے آتے کسی شہر کے لیے آتے تو مخصوص علاقوں کے لیے آتے تھے وہ پوری دنیا کے لیے نہیں ہوتے تھے لیکن اللہ نے اپنے محبوب کو ساری کائنات کے لیے نبی و رسول بنا کر بھیجا اور آپ کی نبوت و رسالت ساری کائنات کے لیے ہے آپ کسی سے بھی پوچھ لیں آپ جس سے بھی بات کر سکتے ہوں جس سے بھی کلام کر سکتے ہو اگر پتھر سے بھی پوچھیں تو پتھر بھی آپ کی رسالت کی گواہی دے گا آپ درختوں اور گھاس سے پوچھیں گے آپ گھر میں فروٹ لائیں اس سے پوچھ لیں آپ کو وہ بھی گواہی دیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں یہ یعنی کہ کنفرم ہے اگر آپ کر سکتے ہیں تو کر کے دیکھیں آپ کہیں گے ہم کیسے کر سکتے ہیں تو اس کے لیے ہم کو بڑی محنت کی ضرورت ہے اللہ کا قرب حاصل کرنا پڑے گا ایک مجھے بات یاد آ گئی ایک بزرگ تھے انہوں نے یعنی کہ پڑھا اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ ہر شے اللہ کا ذکر کرتی ہے ہر شے اللہ کا ذکر کرتی ہے تو انہوں نے دل میں سوچا اگر ہر شے اللہ کا ذکر کرتی ہے تو سنائی کیوں نہیں دیتی تو یہ ایک یعنی ان کی سوچ آئی اس کے بعد پھر وہ گئے ان کو یعنی پیشاب یا پاخانے کی حاجت ہوئی تو پہنچ گئے باہر پتھر سے استنجا کر لیں گے اب باہر پہنچے استنجا کرنے بیٹھنے جا رہے ہیں تو آوازیں آ رہی ہیں اللہ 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 اب تو وہ اس پر کیسے پیشاب کر دیں کہ جہاں سے اللہ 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 کا ذکر ہو رہا ہے تو وہاں سے دوسری جگہ ہٹے تو وہاں بھی ذکر ہو رہا ہے جہاں گھوم پھر کر جہاں جا رہے ہیں دور بھاگ رہے ہیں کہ کوئی تو جگہ ملے لیکن ہر جگہ جہاں وہ پیشاب کرنا چاہتے ہیں وہ اللہ کا ذکر سنائی دے رہا ہے اور جب ذکر الہی ہو رہا ہے تو ایسی چیز پر تو پیشاب کر نہیں سکتے تو پھر بعد میں انہیں سمجھ میں آیا کہ ہم نہیں سنتے نا وہ بہت اچھی بات ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر میں چاہوں نا تو میں تمہیں قبروں کی آواز سنا سکتا ہوں لیکن اگر میں نے یعنی وہ آواز اوپن کر دی میں تو سنتا ہوں ہمیشہ سنتا ہوں لیکن اگر میں نے یہ آواز اوپن کر دی کہ سب کو سنائی دے تو تم جی نہیں پاؤ گے اتنا شور ہوتا ہے نا ہمیں تو سنائی نہیں دیتا ہے ہماری ٹرافک سے زیادہ یعنی قبرستانوں کا شور ہوتا ہے جو ہماری سٹی میں ہے نا یہ وائلنس پیدا کرتا ہے لیکن ہمیں سنائی نہیں دیتا ہاں اگر ہمارے پاس وہ کان ہوں تو پھر وہ سنائی دے اور وہ کان تبھی آ سکتے ہیں جب ہم اللہ کا قرب حاصل کریں اس کے لیے ولی بننا پڑتا ہے آج ہی میں درس دے رہا تھا درسگاہ میں پڑھا رہا تھا تو یہ بات یعنی کہ نکلی کسی بات پر یعنی کہ بات آئی کہ بندہ جو ہے نا وہ رزق دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام چیزوں کو یعنی مسببات کو اسباب کے ساتھ مرتبط کر دیا ربط پیدا کر دیا جوائنٹ کر دیا یہ کرو گے تو یہ ہوگا ورنہ نہیں ہوگا یہ ایک اسباب اور مسبب حالانکہ اللہ تعالیٰ جیسے حضرت عیسیٰ کو بغیر باپ کے پیدا کیا ہے
वैसे हज़रत आदम व हव्वा को बग़ैर माँ बाप के पैदा किया, वैसे अल्लाह तबारक व तआला जो करना चाहे बग़ैर किसी सबब के कर सकता है। आपने सुना होगा, मैंने यानी सुना है, न्यूज़ थी, अब वो हकीकत कितनी है वो मुझे नहीं पता कि सही है या नहीं है, लेकिन ये कि एक न्यूज़ में बाकायदा बताया गया वीडियो है कि आसमान से मछलियों की बारिश हो रही है, आसमान से मछलियों की बारिश, और वो मछलियाँ नहीं सड़कों पर, मकानों पर, पूरे रोड पर पूरे भरी पड़ी है, और ये भी नहीं कि वो सब गिरी हुई है और उसकी यानी वीडियो नहीं, बल्कि गिरते हुए दिखाई जा रही है कि हाँ भाई ये गिर रही है मछलियाँ आसमान से, बारिश की बजाय मछलियों की बारिश हो रही। तो ये भी हो सकता है, अल्लाह तबारक व तआला इस पर क़ादिर है। और मैंने गुज़श्ता तफ़सीर में बयान किया था ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो बग़ैर किसी सबब के पैदा होती है, है ना। बारिश का पहला मेंढक बग़ैर माँ बाप के पैदा होता है, ये मच्छर ये मक्खी है बग़ैर गंदगी में ऐसे ही पैदा हो जाते हैं। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें अल्लाह चाहे तो कर सकता है, लेकिन अल्लाह ने एक असबाब यानी कि कुछ ना कुछ असबाब पैदा किए कि ये करो। तो हमारा रिस्क भी अल्लाह राज़िक है, और अल्लाह ने लिख दिया कि भाई आज का इस बंदे का इतना रिस्क इसको मिलेगा, ये लिख दिया। लेकिन इस लिखने के साथ अल्लाह ने ये भी लिखा कि वो ये करेगा तो मिलेगा, ये करेगा ये काम करेगा तो उसे इतना आज का रिस्क मिल जाएगा, अगर वो नहीं करेगा तो फिर नहीं मिलेगा। अब बंदा सोच ले कि यार लिखा ही हुआ है पहले ही से कि हमारा रिस्क तो हमको मिलना ही है, तो इतनी भेजामारी करने की क्या ज़रूरत, इतनी मेहनत की क्या ज़रूरत, घर बैठे आराम करो, रिस्क तो मिलना ही है जितना हमारी तकदीर में लिखा है। तो बंदा घर बैठा रहे और सोचे कि मुझे मिल जाएगा, अल्लाह ने लिखा तो मिलेगा। अच्छा नहीं मिला, आज नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, तो बंदा कहे भाई तूने कुछ किया नहीं ना इसलिए। अरे क्यों नहीं, आज लिखा ही नहीं होगा मेरी तकदीर में, कल क्या लिखा होगा, तो कल मिलेगा, पूरी ज़िंदगी निकल जाएगी नहीं मिलेगा। हाँ लेकिन तो फिर ये औलियाए किराम ये अल्लाह पर तवक्कुल और भरोसा करके कैसे बैठ जाते हैं, और इनके लिए आ भी जाता है, इनके लिए आ भी जाता है, घर बैठे आ जाता है, ऐसा कैसे है ना। आप देखो गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनके लिए आ जाता है, हज़रत फातिमा ज़हरा ने दुआ की तो हसनैन करीमैन के लिए आ गया। एक औरत जो गौसे आज़म और एक बुज़ुर्ग जो हैं वो दोनों सफ़र पर जा रहे थे, सफ़र पर जा रहे थे, तो एक हबशिया औरत थी वो आ गई, मुलाकात की और कहा कि मैं कुछ देर आपके साथ चलूँगी, आपसे फैज़ हासिल करूँ। तो वो सड़क के उस किनारे चलती थी, ये दोनों इस किनारे चलते थे, चले जा रहे हैं, है ना। तो शाम हो गई, तो अब इस औरत के लिए रोज़ाना दस्तरखान आसमान से उतरता था, रोज़ाना खाना आसमान से आ जाए, इसको बनाने बनाने की ज़रूरत ही नहीं, पकाने की झंझट नहीं, आसमान से डायरेक्ट बैठा पका पकाया खाना आ जाता, बंदी खा लेती थी। रोज़ाना दो रोटी इसके लिए आती थी और वो दो रोटी खाती थी, है ना, साथ में यानी कि वो गोश्त थोड़ा सा होता था और यानी जो भी होता हो, लेकिन बहरहाल ये दो रोटी होती थी। अब उस दिन जो ना आसमान से छः रोटी उतरी, छः रोटी आई, तो बंदी ने अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्लाह तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए कि जिसने मेरे साथ साथ मेरे मेहमानों को भी इज़्ज़त बख्शी, है ना, कि मुझे तो मेरे लिए तो दो रोटी आई जाती है रोज़ाना, लेकिन आज अल्लाह ने छः नाजिल किए मेरे दो मेहमानों के लिए भी है। चलो बहरहाल खाना खाया, फिर चली गई हैं, वापस चली गई कि अब ठीक है अब मैं वापस जाती हूँ, तो वापस अपने शहर चली गई। और फिर हज़रत गौसे आज़म और वो जो दूसरे बुज़ुर्ग हैं दोनों पर जब मकाम विलायत का नुज़ुल हुआ है, यानी उन्हें मकाम विलायत मिला, तवाफ़ काबा कर रहे थे, अचानक वो जो गौसे आज़म के साथी थे उन्हें मकाम विलायत मिला तो बेहोश होकर गिर पड़े, और ऐसे गिरे कि लगता था मौत हो गई, वफात हो गई है, ऐसे गिरे थे, शायद अदीब ने मुसाफिर थे, लेकिन वो ऐसे गिरे कि यानी रूह निकल गई हो। सब जमा हो गए, गौसे आज़म भी बैठे हैं, वो औरत वही हबशिया औरत उनके सिरहाने सर के पास बैठी हुई है, है ना, और वो कहते हैं कि घबराओ मत, इन्हें मकाम विलायत मिला है, वो यानी कि बर्दाश्त नहीं कर सके तो बेहोश होकर गिर पड़े हैं, अल्लाह की तजल्ली बर्दाश्त नहीं कर सके इसलिए गिर गए। और फिर उसके बाद इसी तवाफ़ काबा में फिर गौसे आज़म पर वो हिजाबात खुले हैं और उन्हें उनके दर्जात बुलंद हुए, तो फिर वो हबशी औरत आ गई, मुबारकबाद देने, भाई मुबारक हो अब्दुल क़ादिर, मुबारक हो, अल्लाह ने तुम्हें ये आला मकाम अता फरमाया। कहने की बात यानी जो मैं कहना चाहता हूँ, भाई घर बैठे भी मिल सकता है, लेकिन कब मिलेगा, जब आपको वो मकाम मिल जाए, वो मकाम हासिल हो, आप गौसे आज़म की तरह वो मकाम हासिल कर लो कि मुर्गा खाने के बाद मुर्गा ज़िंदा भी कर सकते हो, है ना, तो फिर घर बैठ जाना। फिर हालांकि उससे पहले देखिए गौसे आज़म ने भूखे प्यासे रहे हैं, अल्लाह पर भरोसा करते हैं तो फिर उनको कुछ मिलता भी नहीं है, अल्लाह पर भरोसा किया कुछ कमाया नहीं तो मिला भी नहीं कुछ, है ना, तो भाजी खा रहे हैं, पत्ते खा रहे हैं, वो लोग फेंक देते हैं वो कटी हुई भाजी उठाकर खा ले रहे हैं और पत्ते खाते हैं और अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, पानी पीकर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो मिलता भी नहीं है। इसलिए अल्लाह ने असबाब मुतय्यन किए, भाई तू ये करेगा तो मिलेगा, हाँ, लेकिन फिर वो इबादात और रियाजात और मुजाहदात के ज़रिए उस मकाम पर पहुँचते कि फिर अल्लाह की तरफ से रिस्क दिया जाता है,
बहरहाल तो कहने की बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला कादिर तो है, लेकिन अल्लाह ने असबाब के साथ मुसब्बबात को जोड़ा हुआ, मुसब्बबात को असबाब के साथ जोड़ा हुआ है, ये करो तो मिले। तो ये बनू इसराइल के यानी कि रसूल हैं, अल्लाह ने इन्हें बनू इसराइल का रसूल बनाकर भेजा। अब ये कुछ निशानियों का पहले अपने फ़ज़ाइल का जिक्र कर रहे हैं, अपनी ज़ात पहले मनवा रहे हैं, और हर नबी पहले अपनी ज़ात मनवाता है, और ईमान भी यही है, ईमान भी यानी कि किसी भी नबी ने आज तक जो है सबसे पहले ये नहीं कहा ए लोगों सुनो एक अल्लाह की इबादत करो, हालांकि पहली दावत तो यही होती है कि भाई एक अल्लाह की इबादत करो, ये पहली दावत होती है हर नबी की, लेकिन उससे पहले वो अपने आप को मनवाता है। भाई एक आदमी आया किसी और शहर से और गांव में आकर ए लोगों एक अल्लाह की इबादत करो, कौन सुनेगा उसकी, जबकि कुफार और मुशरिकीन का वो शहर हो या गांव हो। तो वो पहले अपने आप को मनवाता है, और उस वो जब यानी उसकी ज़ात मानी जा चुकी होती, सरकार ने पहले अपनी ज़ात मनवाई, और फिर उसके बाद जब फारान की चोटी पर आपने बुलाया है लोगों को, कहे लोगों इधर आओ, और सारे लोग जमा हुए ना, तो सरकार ने पहली बात क्या फरमाई, अरे लोगों एक बात बताओ, अगर मैं कहूं कि पहाड़ के उस तरफ, ये सारे लोग पहाड़ में यूं खड़े हैं, सरकार पहाड़ की चोटी पर है, है ना, फरमाते पहाड़ के उस तरफ, अगर मैं कहूं कि पहाड़ के उस तरफ है ना एक बड़ा सा लश्कर जर्रार है जो चुटकियों में तुम्हें मसल देगा, ख़त्म कर देगा, तो तुम मेरी बात मानोगे, सारे यक जबान होकर बिल्कुल मानेंगे, क्यों नहीं मानेंगे, आप सादिक व अमीन, आप सच्चे, आपने कभी झूठ बोला ही नहीं, हम आपकी बात मान लेंगे। तो फिर अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जब मेरे कहने से बगैर देखे लश्कर मान सकते हो, तो बगैर देखे मेरे कहने से एक अल्लाह को मान लो, मैं एक अल्लाह की इबादत की दावत देता हूँ, छोड़ो सारे बुतों को, एक अल्लाह की इबादत करो। तो फिर सबसे पहले जिसने आपकी मुखालिफत की वो अबू लहब था, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी लोगों के सामने आए हैं और यानी तबलीग का काम शुरू कर रहे हैं, तो सबसे पहले अपनी ज़ात मनवा रहे हैं, है ना, और अपनी फजीलत पहले बयान करें, तो कहते हैं कि अल्लाह फरमाता है इनकी ये सिफत बयान करते हुए, आपने कहा था अन्नी क़द जिअतुकुम बि आयतिम मिन रब्बिकुम, मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की जानिब से आयत लेकर आया हूँ, निशानियाँ लेकर आया हूँ, मैं अब तुम्हारे रब की जानिब से तुम्हारे पास निशानियाँ लेकर आया हूँ, ये पहली सिफत बयान की, और इन्होंने अपनी पहली फजीलत बयान की है तबलीग में, पहली बात आपने बयान की कि ये देखिए यहाँ कि मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की जानिब से आया हूँ, मतलब ये भी एक मौजज़ा है, ये सारे अंबिया इकराम का एक मौजज़ा है ना, वो क्या कि ये नबी और रसूल, हम जितने भी हैं ना, हम सिर्फ पैदा होते हैं, हम सिर्फ पैदा होते हैं, लेकिन जितने नबी और रसूल होते हैं वो पैदा भी होते हैं और अल्लाह की जानिब से आए भी होते हैं, उनके यहाँ दो चीज़ें पाई जाती, पैदा होना भी और आना भी। हम अपने पैदा होने से पहले कुछ नहीं थे, लेकिन ये लोग बहुत कुछ थे, हम कुछ नहीं थे लेकिन ये बहुत कुछ थे पहले से, और इसलिए अल्लाह ने हर जगह नबी और रसूल का जिक्र किया ना, तो मबऊस हमने भेजा, हमने भेजा, इन्ना अरसलना का, ऐ महबूब हमने आपको भेजा, ऐ अल्लाह तूने भेजा कि पैदा किया, जैसे हम पैदा हुए, हाँ तो कहने की बात यह कि भेजा अल्लाह तबारक व तआला ने, ये भेजना यानी कि गोया के हज़रत ईसा ये कहना चाहते हैं कि मैं पैदा भी हुआ हूँ और मैं रब की जानिब से आया भी हूँ। तो कहते हैं मैं तुम्हारी तुम्हारे रब की जानिब से तुम्हारे पास आयतें थे निशानियाँ लेकर आया हूँ। अब वो निशानियाँ क्या हैं, है ना, उनका जिक्र हो रहा है कि वो निशानियाँ क्या है, कहते हैं अन्नी अखलुकु लकुम मिन अत्तीन कहैअति अत्तैर, मैं तुम्हारे लिए मिट्टी से परिंदे की मूरत बनाऊं, खिलौने की शक्ल परिंदा कोई भी, कहते हैं परिंदे की शक्ल व सूरत बनाओ, फनफुखुफी फिर मैं उसमें फूंक मार दूं, फनफुखुफी फिर मैं उसमें फूंक मार दूं, फयकूनु तैरम बिइज़्निल्लाह, तो वो अल्लाह के हुक्म से परिंदा बन जाए, अल्लाह के हुक्म से परिंदा बनकर उड़ जाए, है ना, यानी हकीकत में सही में वो परिंदा बन जाए। तो ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जो है ना अपनी अपनी पहली फजीलत बयान की है, पहली फजीलत अपनी ये बयान की कि मैं जो है यानी अच्छा एक और बात मैं आपको बताऊं कि सारे अंबिया और मुरसलीन जितने भी हैं, है ना, उनमें आम खसूसियात भी होती, आम सिफतें भी होती और ख़ास सिफात भी होती। आम सिफत क्या, जैसे हम खाते पीते हैं वो भी खाते पीते हैं, जैसे हम इंसान हैं वो भी इंसान, है ना, और जैसे हम यानी कि बाज़ारों में चलते फिरते हैं वो भी चलते फिरते हैं, जैसे हम अपनी ज़रूरतें पूरी करते हैं वो भी अपनी ज़रूरतें पूरी करते हैं, जैसे हम सोते हैं उठते बैठते हैं वैसे वो भी सोते उठते बैठते हैं, सब कुछ है। वो कभी ये नहीं कहते ए लोगों सुनो कि मैं तुम्हारी तरह बशर हूँ, उन्होंने कभी नहीं कहा कि इन्नी मोहम्मदुन बशरुम मिसलुकुम, मैं मोहम्मद तुम्हारे जैसा बशर हूँ, मान लो मान लो। अबे ये बात तो अबू जहल भी मानता था, अबू जहल, अबू लहब, उतबा, शैबा, अब्दुल्लाह इब्न अबू मुईद, ये जितने थे ये सब भी मानते थे कि वो बशर हैं, ये इंसान हैं, तो इंसानियत नहीं मनवानी थी,
इंसानियत नहीं मनवानी थी, मैं यानी कि तुम्हारी जैसा खाता पीता हूँ ये मनवाना नहीं था। तो रसूल ने कभी भी अपने वो सिफात जो आम हैं सब में कॉमन है, यानी कॉमन सिफतें बयान नहीं फरमाई है कि मैं भी खाता पीता हूँ, है ना, मैं भी तुम्हारे जैसा हूँ, मैं भी ये करता हूँ, मैं भी सोता हूँ, मैं भी अपनी ज़रूरतें पूरी करता हूँ, मेरे भी बच्चे होते हैं, मैं भी शादी करता हूँ, ये सब बयान नहीं किया। रसूल ने जब भी सारे अम्बिया मुरसलीन 1,24,000 कम बेश अम्बिया कराम जितने भी हैं उन्होंने जब भी कौम के सामने अपने आप को पेश किया ना तो उन्होंने अपनी ख़ास सिफतें बयान की, ख़ास सिफतें बयान की कि ये सारी सिफतें मेरी है, यानी कि ये मेरी स्पेशलिटी है, ये मेरे औसाफ हैं। तो अब यानी गोया अपने आप को पहचानवा रहे हैं कि भाई मुझे पहचान लो और जब मेरी मार्फत होगी ना और मुझ पर यानी तुम मुझे मान लोगे तभी अल्लाह को मान सकते हो, मेरे मानने में अल्लाह और मुझ पर यानी मेरी इन सिफतों को जानोगे पहचानोगे तो फिर तुम्हें अल्लाह का दीदार होगा। अल्लाह का दीदार होगा मतलब ये कि तुम्हें अल्लाह की कुदरत समझ में आएगी। अगर मैं तुम्हारे जैसा इंसान होकर अगर ऐसे उंगली करता हूँ चांद दो टुकड़े हो जाता है तो सोचो अल्लाह कितना पावरफुल होगा, अल्लाह कितना पावरफुल होगा। अगर मैं अगर सिर्फ इशारा करो सूरज पलट आए, है ना, अगर मैं तुम्हारे जैसा होकर ऐसा कर सकता हूँ तो सोचो अल्लाह का पावर क्या होगा, अल्लाह की कुदरत क्या होगी, है ना। तो ये यानी कि मौजज़ात में अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत के जलवे हमें नज़र आते हैं और अल्लाह का पावर हमें नज़र आता है। बहरहाल तो यहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी फजीलत ख़ास सिफात बयान ये नहीं बयान किया कि मैं भी तुम्हारे जैसा इंसान हूँ, मैं भी तुम्हारी तरह बोलता हूँ, मैं भी तुम्हारी तरह खाता पीता हूँ, नहीं ये सब नहीं। आप कह रहे हैं कि सुनो मेरी पहली सिफत क्या है, मैं है ना तुम्हारे लिए है ना मिट्टी का एक परिंदा बनाऊँ, एक मिट्टी की मूरत बनाऊँ और फिर उसमें फूंक मारूं तो वो परिंदा बन जाए। अब देखिए परिंदा बनाने में कितने कमाल की बात है, कितना अजीम मौजज़ा है ना, कैसा बाकमाल मौजज़ा कि जब परिंदा बनेगा है ना तो भाई परिंदे में क्या क्या चीज़ होती है, आँख भी होती है, मुंह भी होता है, ज़बान भी होती है, उसके दिल गुर्दे फेफड़े जिगर कलेजी सब होता होगा, गोश्त खून की रगें वगैरह। अब जब मिट्टी से बनाते तो ये सारी चीज़ें अंदर बनी, जब मिट्टी से हमने बनाया ना कोई चीज़, आप भी चिड़िया बनाते होंगे मिट्टी की, जब छोटे बच्चे थे तो हम स्कूल में ले जाने के लिए बनाते थे तो हमने उसके लिए स्पेशल पार्ट्स नहीं बनाए कि भाई इसके अंदर एक कलेजी भी रखनी है, एक गुर्दा भी रखना है, उसके अंदर आंत भी रखनी है, पेट भी बनाना है उसका, ये भी नहीं, पर हमने सिर्फ ऐसा निशान बनाकर पर जैसा बना दिया, लेकिन पर तो हम नहीं बनाते, हम पर तो नहीं बनाते, उसके अंदर के बॉडी पार्ट्स तो हम नहीं बनाते। दो पत्थर रख दिए हमने आँख दिखाने के लिए, छोटे छोटे सफ़ेद पत्थर से रख दिए, लेकिन आँखों में सफ़ेदी और उसकी पुतली और उसमें जो रगें हैं और वो सारी और आँखों में नूर रोशनी ये सब तो हम नहीं बनाते ना परिंदे में। तो गोया कहते ईसा फूंक मारते तो ये सारी चीज़ें खुद ब खुद अचानक ऑटोमेटिक एक सेकंड में बन जाती है, यानी उस परिंदे में सब कुछ आ जाता है, आँखें यानी ज़िंदगी भी आती, आँखें आती, दिल, अब उसको चीर कर देखोगे ना तो उसमें दिल कलेजी और गुर्दा फेफड़े आंतें सब कुछ मिल जाएगा आपको, जितना उस परिंदे में होना चाहिए वो सब आपको मिल जाएगा और फिर वो उड़ जाता। ये यानी कि रिवायतों में आता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जो यानी परिंदा बनाया ना वो चमगादड़ था, वो क्या था, चमगादड़। ये चमगादड़ जो हम उड़ते हैं क्या कहते हैं, चमगादड़ कहते हैं, हाँ चामा चिड़िया, हमारी लैंग्वेज में चामा चिड़िया भी कहते हैं। तो ये चमगादड़ जो है ना इसकी बहुत सी खसूसियात हैं, इस वजह से ख़ास तौर पर इसका यानी कि जिक्र किया गया। इसकी जो खसूसियात है जो दिगर यानी कि परिंदों में नहीं पाई जाती, एक तो ये कि इसमें हड्डी नहीं होती, सिर्फ गोश्त होता है, चामा चिड़िया में गोश्त ही होता है, हड्डी नाम की कोई चीज़ नहीं। दूसरा ये कि इसके अंदर इसमें जो है ना इसके पर नहीं होते, ये अपने गोश्त ही से उड़ता है। आपने देखा होगा कभी वो ऐसा बैठा होता है पर फैलाकर, तो वो भी चमड़ी होती है, पर नहीं होता, पर नहीं होता, वो चमड़ी यानी कि गोश्त ही है उसका, तो इसमें पर नहीं होते हैं जैसे दिगर परिंदों के पर होते हैं, ऐसे इसके पर नहीं होते, वो चमड़ी होती है या वो गोश्त ही होता है जिससे वो उड़ता है। इसी तरह ये कि चमगादड़ जो है वो दिगर यानी जितने भी परिंदे वो सब अंडे देते हैं लेकिन चमगादड़ बच्चे देता है, वो अंडे नहीं देता, वो बच्चे पैदा करता है। और जैसे औरत को हैज़ आता है यानी माहवारी का पीरियड्स का खून आता है, वैसे चमगादड़ को भी हैज़ आता है, इसे भी हर महीने खून आता है औरत की तरह, अल्लाह ने इसे औरत की तरह बनाया, तो इसे भी यानी कि चमगादड़ की तरह हैज़ का खून हर महीने में आता है। और ये जो है ना इसके यानी कि पिस्तान भी हैं जिससे वो अपने बच्चों को दूध पिलाता है,
जैसे औरतें बच्चों को दूध पिलाती ऐसे ये अपने बच्चों को दूध पिलाता है, है ना। तो इस तरह यानी अल्लाह तबरक तआला ने इसे इस तरह की यानी खसूसियात अता फरमाई। और इसके यानी कि चोंच नहीं है, परिंदों की चोंच होती है, इसकी चोंच नहीं है, इसका मुंह है, वो भी चौकोर सा, इंसानों जैसा मुंह, बिल्कुल देखता है तो ऐसा लगता है कि हाँ हमको घूर के देख रहा है इंसान जैसा। और साथ ही साथ उसके दांत भी है, छोटे छोटे दांत भी होते हैं उसके, हाँ। वो जो है दिगर परिंदों में इस तरह के दांत नहीं होते जैसे कि चमगादड़ के दांत होते हैं, जिसमें भी चोंच होगी उसमें दांत नहीं होंगे। अल्लाह तबारक तआला ने इसे दांत भी अता फरमाए। इसे यानी कि दिन में नज़र नहीं आता, रात में नज़र आता है, दिन में अंधा है ना और रात में इसे नज़र आता है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जो है इस चमगादड़ को जो है पैदा फरमाया अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से, और कई चमगादड़ पैदा किए। बाज़ लोगों ने तो ये बयान किया कि ये चमगादड़ जो है ना वो पैदा होते और उड़ने लगते थे, फिर जब लोगों की निगाहों से गायब होते तो मर जाते थे, है ना। लेकिन बाज़ मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ऐसा नहीं, जब अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से और उसकी इजाज़त से, अल्लाह तआला कुरान में फरमाता है कि वो परिंदा बन जाते हैं अल्लाह के हुक्म से, तो फिर वो ज़िंदा भी रहते होंगे, ज़िंदा भी रहते होंगे। इसलिए कि फिर आगे ये जिक्र नहीं किया अल्लाह ने कि फिर वो मर जाते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं, ऐसा कोई जिक्र नहीं। तो हो सकता है वो ज़िंदा रहे, जब परिंदा बनाए तो फिर रहने दो ना, क्यों मार रहे हो मारना क्यों। तो बहरहाल ये जो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम का ये एक मौजज़ा था जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम ने बयान फरमाया। इसी तरह से आप जो है दूसरा यानी कि अपनी दूसरी फजलत बयान फरमाते हैं, वह उब्रिहुल अकमह वल अबरस। अकमह कहते हैं मादरसाद अंधे को, जो अंधा हो नाबीना हो। अब अंधे की तीन किस्में होती हैं, तीन तरह के अंधे होते हैं। एक अंधा तो वो कि जिसके आँखें ही ना हो, यानी ऐसी चमड़ी हो बिल्कुल सपाट, ऐसी चमड़ी हो, ऐसा यानी ये चमड़ी ये फटा भी ना हो, ऐसा बिल्कुल ऐसा सपाट चमड़ी हो और कुछ भी ना हो, यानी वो चीरे भी ना पड़े हों आँखों के। हम जब माँ के पेट में होते हैं ना, तो आप देखना कभी जनीन का यानी छोटे बच्चे का पोज अगर आप कभी आपको कहीं नज़र आए, साइंस में बताया जाता है, तो जो पहला यानी जब बच्चा पैदा होता है तो उसके ये पोपोटे पूरे ऐसे, हमारी चमड़ी होती पूरी ऐसी जॉइंट, है ना। फिर जब यानी कि हमारे यानी पैदाइश का वक्त होता है उससे थोड़े दिन पहले ही वो आँखें हमारे बीच में चीरा पड़ता है और ऐसी हमारी खुल जाती है आँखें थोड़े दिन पहले, उससे पहले हम बिल्कुल सपाट वाले होते हैं। तो ऐसा ही यानी कि बिल्कुल बच्चा पैदा हो जाए कि उसकी यानी चमड़ी सपाट ही हो, बीच में चीरा पड़ा ही ना हो, है ना। ये कहा जाता है और मैंने बयान किया कि इस उम्मत में सिर्फ एक आदमी ऐसे थे जो ऐसे पैदा हुए, वरना आज तक ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ, वो थे हज़रत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शागिर्द हज़रत क़तादा इब्ने दियामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये क़तादा इब्ने दियामा बड़े मुफस्सिर हैं और मुहद्दिस हैं, अहादीस बयान करते हज़रत अनस इब्ने मालिक के ख़ास शागिर्दों में से हैं। और बुखारी शरीफ में जहाँ भी मैंने बहुत सी रिवायतें हैं कि उन्होंने हज़रत क़तादा इब्ने दियामा ने हज़रत अनस इब्ने मालिक से रिवायत की है। तो ये एक ऐसे शख्स गुजरे हैं इस उम्मत में कि जिनके यानी बिल्कुल सपाट थी, चीरा था ही नहीं। तो कहते एक अंधे तो ये, तो या तो ये मुराद है, या फिर एक अंधा जिसे रतुंदवा कहते हैं, यानी कि उन्हें रात में शाम होने के बाद नज़र नहीं आता, दिन में तो नज़र आता है, शाम हुई तो अंधा, बंदा अंधा नज़र नहीं आ रहा है, शाम होते ही बंद, यानी चमगादड़ की तरह। चमगादड़ का भी हाल ये है कि सूरज यानी कि ग़ुरूब होने से एक घंटे पहले से नज़र आना शुरू होता है और सूरज तुलू होने के एक घंटे बाद नज़र आता, बस इतना पोर्शन में नज़र आता है, बाकी सब में उसे नज़र नहीं आता। तो ये इसका भी यानी कि रतुंदवा जो होता है नाबीना, वो ऐसा कि सिर्फ यानी कि जैसे शाम हुई उसके बाद नाबीना अंधा नज़र नहीं आता, है ना। और तीसरा बंदा ऐसा होता है जो मादरसाद अंधा होता है, आँखें भी है, पुतली भी है ना, स्याही भी है, सब कुछ है, नॉर्मल सा है दिखने में, लेकिन बस नज़र नहीं आता है, ऐसे बहुत से नाबीना ज़्यादातर ऐसे ही होते हैं। तो ये मुराद हो सकता है। तो बहरहाल उब्रिउल अकमह, उब्रिउ ये बराद से बना शिफा देना, मैं मादरजात अंधों को शिफा देता हूँ, जिनकी बिनाई ना हो वो अंधे हों ऐसों को शिफा दे देता हूँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम जो है वैसे तो, और दूसरा अबरस है, दूसरा अबरस, अबरस क्या, बर्स की बीमारी यानी कोढ़ की बीमारी। तो कोढ़ में एक है सफ़ेद दाग की बीमारी, ऐसे बहुत से हमको नज़र आते हैं जो सफ़ेद दाग वाले हो जाते हैं। तो असल में हमारी स्किन में जो मेटाबॉलिज्म है वो मुतफर्रिक हो जाता है, वो टूट जाता है और वो कहीं पर यानी कि छोड़ देता है और कहीं कम हो जाता है। तो जहाँ कम कम होता है वहाँ पर वो वाइट निशान हो जाते हैं, वो स्किन में जो यानी कि रंग हमारा होना चाहिए था वो रंग वहाँ से हट जाता है, है ना। हमारा जो नॉर्मल स्किन का रंग है वो हट जाता है, तो फिर वो वहाँ वाइट हो जाता है। और ये एक बीमारी है,
फिर वो वाइटनेस जो है ना वो बढ़ती जाती है और फिर पूरे बदन पर जो है आपको हो सकता है, चेहरे पर भी आ सकता है और पूरे बदन पर भी हो सकता है। बहरहाल फिर कभी कभी किसी को होता है कि सफ़ेद काला, वो बहुत ज़्यादा ख़राब नज़र आए। एक तो होता है पूरी सफ़ेद हो जाए बंदा, पूरा सफ़ेद हो जाए, पूरा यानी पूरी बॉडी सफ़ेद हो जाए, तो वो इतना ख़राब नज़र नहीं आता जितना कि वो सफ़ेद काला हो तो वो ज़्यादा ख़राब नज़र आता। बहरहाल ये एक कोढ़ की बीमारी है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यानी कि ऐसे बर्स वालों को भी आप सिर्फ यानी कि दम कर देते या हाथ फेर देते वो अच्छा हो जाता, नाबीना को हाथ फेरते फौरन उसी सेकंड में वो आँख वाला हो जाता था, देखने वाला हो जाता था, ये आपका मौजज़ा। तो कहने की बात ये कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ये दो यानी कि मौजज़ात का अपने ज़िक्र किया। हालाँकि आप और भी बहुत से बीमारों को शिफा देते थे, बहुत से बीमारों को आप शिफा देते थे और बहुत से मरीज़ आते थे, एक एक दिन में 50,000 मरीज आपके पास आते थे, बस आपका काम हाथ फेरना, शिफा। चलो आगे बढ़ो, अरे बंदा शिफा होकर जा रहा है ना। तो बहुत से मरीजों को शिफा दी, लेकिन ये खास तौर पर इसलिए बयान किया, ये दो चीज़ों को इसलिए बयान किया कि इसका इलाज किसी के पास नहीं है ना। आजकल तो हो सकता है डॉक्टर्स के पास यानी साइंस के पास इसका इलाज हो कि आँखें ट्रांसप्लांट कर दो, है ना, दूसरी यानी मरे हुए की आँखें अगर बच सकती है कुछ देर के लिए वो जल्दी से निकाल लो ऑपरेशन से, या आजकल नहीं कहते वो दान कर दो तो लोग पहले ही वसीयत कर जाते हैं, तो जल्दी से निकाल कर उसे सेव कर लें और फिर उसके बाद वो किसी को लगा दें तो देख सके, तो ऑपरेशन, लेकिन दूसरी आँखें, लेकिन उन्हीं अंधी आँखों में रोशनी पैदा करना आज तक ये इलाज नहीं आया है कि अंधे को रोशनी मिल जाए, आज तक ये इलाज नहीं आया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो अच्छा उस दौर में ये अल्लाह ने ये मौजज़ा इसलिए दिया कि उस दौर में यूनान का जो तिब था ना, तिब यूनानी है ना, वो बहुत ज़ोरों पर था और यूनानी तिब क्या यानी कि बहुत शोहरा था, तो डॉक्टर्स और तबीब जो है ना उस ज़माने में बहुत कमाल की दवाएं इलाज या दवाएं और इलाज कर रहे थे और नए नए इलाज तलाश कर रहे थे, तो अल्लाह ने इनको ऐसा इलाज दिया जो किसी तबीब के पास नहीं था। तो अल्लाह ने ऐसा कि भाई नबी ये तो बहरहाल इन्होंने जो है ना इस तरह से हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने ये मौजज़ा अता फरमाया। इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है आगे यानी कि वउहिल मौता बिइज़्निल्लाह, और मैं अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को ज़िंदा कर देता हूँ, मैं अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को ज़िंदा कर देता हूँ। तो ये यानी कि एक और मौजज़ा है, अल्लाह तबारक व तआला ने इसे बयान किया, हज़रत ईसा ने अपनी फजीलत में इसे लोगों के सामने बयान फरमाया कि मैं मुर्दों को ज़िंदा कर देता हूँ, ठोकर मारता हूँ कुम बेज़निल्लाह, खड़ा हो जाए अल्लाह के हुक्म से तो मुर्दा खड़ा हो जाता है। कहा जाता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने चार मुर्दों को ज़िंदा किया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन चार में एक तो हज़रत आज़िर जो आपके दोस्त थे, ये हज़रत आज़िर जो आपके दोस्त थे इनका हाल यानी ये कि एक दिन आपकी बीवी ने आज़िर के जो बीवी थी उन्होंने ख़बर भेजी हज़रत ईसा के पास। अच्छा हज़रत ईसा का हाल ये था कि जो आ सकता था चलकर मरीज़ वो आपके पास आता, जो नहीं आ सकता था उसके पास हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले जाते थे। तो उनकी बीवी ने आज़िर की बीवी ने जो ना वो पैगाम भेजा कि आपके दोस्त बहुत सख्त बीमार हैं, आ भी नहीं सकते, आप आ जाएँ। हज़रत ईसा ने कहा ठीक है। अब इतनी दूर थे कि वहाँ तक पहुँचते यानी पैगाम आया फिर हज़रत ईसा पहुँचे तब तक में तीन दिन हो गए। हज़रत ईसा पहुँचे तो पता चला कि 3 दिन हो गए, इंतकाल हो गया। हज़रत ईसा ने कहा मुझे उनकी कब्र के पास ले चलो। तो कब्र के पास ले गए तो जब वहाँ गए तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें ज़िंदा किया, कुम बिइज़्निल्लाह कहा, वो कब्र से खड़े हो गए। उसके बाद उन्होंने लाइफ भी गुजारी है, औलादें भी हुई है और यानी काफ़ी साल तक वो ज़िंदा भी रहे। तो ये एक अब यहाँ जो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जो ये अपना पावर बताया कि मुझे आलम असाम और आलम अम्र दोनों का पावर और दोनों का तसरुफ दिया गया, दोनों की कुव्वत और ताकत दी गई, कुदरत दी गई। क्यों? इसलिए कि एक तो ये कि बंदा मर जाए ना, है ना, तो हालांकि यहाँ तो चलो 3 ही दिन हुए थे तो बॉडी वैसी रही होगी, या तो बहुत बहुत तो फूल सकती है, 3 दिन में बंदे की बॉडी फूलकर फट सकती है और कुछ नहीं हो सकता, फिर धीरे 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 उसकी बॉडी गलना शुरू होती है और मिट्टी में मिलना शुरू हो जाती है। अब यहाँ पर जो है एक मौजज़ा यानी इसमें दो मौजज़े हैं मुर्दों को ज़िंदा करने में, एक मौजज़ा तो ये कि जिसकी पुरानी लाश हो, भाई साल दो साल 10 साल 20 साल हो चुके हैं तो पुरानी लाश है तो वो तो सब मिट्टी में मिल चुका है, सब कुछ ख़त्म, तो मिट्टी में से ज़र्रे ज़र्रे मिल जाएं और मिलकर वो बॉडी पूरी तैयार हो
हमारा सारा जिस्म ख़त्म हो गया था, सड़ गया था, वो सारे ज़र्रे ऑटोमेटिक वापस जॉइंट हुए हैं और जॉइंट होकर मुर्दा तैयार हुआ। ये आलम असाम में पावर है और आलम अम्र में, आलम अरवाह में ये पावर कि वो रूह जो यहाँ से चली गई थी वो कहीं और थी, आलम अरवाह में थी या वो आलम बरज़ख में थी या कहीं पर थी जहाँ अल्लाह ने रखा था, वहाँ से उसे खींच कर लाए, चल वापस जिस्म में आ। हालांकि जब वो रूह हमारे अंदर होती ना तब भी हमें उस पर पावर नहीं होता, न किसी बादशाह को, न किसी अमीर को, किसी वज़ीर को, किसी यानी कितना भी बिलियनर हो, मिलियनर कोई भी हो, किसी को अपनी रूह पर पावर नहीं होता, वो उसके कंट्रोल में नहीं, रूह हमारे कंट्रोल में नहीं है। ऐसा नहीं होता कि हम सोने जा रहे हैं तो एक काम करते यार, रूह को थोड़ा सा रख लेते हैं फ्रीज में थोड़ी देर के लिए, ऐसा नहीं होता। हाँ, बल्कि हम जो है ना जब सोते हैं यानी सोते हैं तो रूह निकल जाती है, ये हमारी छोटी सी मौत होती है, मौत असगर है, छोटी सी मौत, हम सोए तो हमारी रूह निकल कर घूमने फिरने चली जाती है और फिर जैसे ही कोई उठाता है या आवाज़ देता है या मोबाइल में अलार्म बजता है वो रूह फ़ौरन जहाँ होती है वहीं से सट दे के वापस, है ना। हाँ, ये लैपटॉप की तरह शट डाउन, आपने अगर वो SD लगाया हुआ ना SD तो फिर हाँ ये हाल होता है कि यूँ ऐसे क्लिक किया ना तो फ़ौरन शट डाउन हो जाता है, और अगर वो SD हाँ जी SSD अगर आपने नहीं लगाया हुआ ना तो फिर हाल ही होता है कि आपने शट डाउन किया हुआ है तभी वो गोल गोल घूमे जा रहा है फिर धीरे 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 बैक होते हैं बंद हो रहा है, टाइम लगता है ना, वो अबे चलना चल, अरे रुकना एक मिनट या बंद कर दूँ, ये बंद हो जाए तो मैं जाऊँ, है ना, ये एक टेंशन रहता है। लेकिन SSD लगाया हुआ तो ऐसे ही शट किया बंद, चालू किया तो फ़ौरन थोड़ी सी देर में। तो यहाँ हते ईसा अलैहिस्सलाम जो ना रूह को पता नहीं, हम यानी कि हम सो रहे होते हैं तो जहाँ होती है रूह, जैसे ही किसी ने उठा हम वो रूह वापस आ जाती, और कभी यानी लेट होता है उसको तो हम लेट उठते हैं, वो हिला हिला के ठोक ठोक के थक जाता है और हम थोड़ी सी देर के बाद हाँ क्या हुआ, तब मुतनब्बा हुआ कम जब वो रूह थोड़ी देर बाद आई, वो रूह भी सोचे भाई रुक जाना है अभी मेरे को थोड़ा सा घूम लें दे, तो थोड़ी देर बाद आती। बहरहाल ये कि हत ईसा अलैहिस्सलाम उस रूह को भी वहाँ से खींच कर लाते हैं, वापस जिस्म में डालते हैं, आ जा, तो वो अल्लाह के हुक्म से बंदा जिंदा होता है। तो एक ये आज़िर थे जिन्हें आपने ज़िंदा किया, एक दूसरे शख्स थे, एक बुढ़िया का बेटा था जिसका इंतकाल हो गया और वो जनाजा जा रहा था, बुढ़िया बहुत रो रही थी, उसका वो एक का एक सहारा था नौजवान बेटा, तो आपने जो है ना उसके लिए दुआ कर दी, तो वो वहीं जनाजे में उठकर बैठ गया और फिर लोगों के कंधों से नीचे उतरा। हाँ, तो ये यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसे ज़िंदा किया। तीसरा जो है एक हाकिम बादशाह की तरफ से एक टैक्स वसूल करने वाला था, वो चुंगी पर टॉल टैक्स तो टॉल टैक्स वसूल करने वाला बंदा था, वो शहर के बाहर जो है ना गेट पर बैठा होता था और जो भी सामान लेकर जा रहा है या सामान लेकर आ रहा है उसे टैक्स लिया जाता था। हाँ भाई चुंगी, आज भी UP वगैरह में चुंगी के नाम पर वो लकड़ी का फाटक लगा कर बैठे होते हैं, है ना, और वो ऐसा लकड़ी खींच ली रस्सी से लगाया हुआ है, आप गाड़ी रोकें, है ना, गाड़ी रोकें फिर वो चुंगी पर आप दें पैसा और पैसा दिया तो फिर वो फाटक खोल देगा यानी लकड़ी उठा देगा तो फिर आप जा सकते हैं, ये चुंगी इसे कहते हैं, यानी चुंगी मतलब टैक्स होता है। तो टैक्स वसूल करने वाला बंदा था, उसकी बेटी का इंतकाल हो गया, तो उसकी बेटी जब मर गई तो उसके लिए आपने जो है ना दुआ की और अल्लाह तबारक व तआला ने उसे ज़िंदा फरमा दिया, और वो भी ये हाजिर हैं, वो यानी कि बुढ़िया का बेटा है, ये बेटी जो है टैक्स वसूल करने वाले की बेटी, ये भी काफ़ी अरसे तक ज़िंदा रहे, शादी भी हुई, साहिब औलाद भी हुए, है ना, यानी कि पूरी ज़िंदगी गुजार कर गए। चौथे जो शख्स हैं ना वो थोड़े से ज़ोरदार हैं, वो हैं हज़रत साम इब्ने नूह अलैहिस्सलाम। इंतकाल हुए 4600 साल गुजर चुके थे, ये सब तो आपके ज़माने के इंतकाल किए हुए लोग थे, तो लोगों को शक हो रहा था ये तो लोग क्या अभी अभी इंतकाल हुआ, इन्होंने ज़िंदा कर दिया, इंतकाल हुआ ज़िंदा कर, हो सकता है इंतकाल हुआ ही ना हो, वो मरा ही ना हो, है ना। हाँ, लोग मुर्दा समझ के ले जा रहे थे या दफन कर दिया था वो कब, यानी ले जा रहे थे तो आपने कहा भाई ज़िंदा है, वो खड़ा भी हो गया सही है, और दफन कर दिया था तो भाई ज़िंदा ही था उसे दफन, तो ये सब तो अभी अभी के बाद, आप ऐसा कोई मुर्दा ज़िंदा करके दिखाओ ना कि जिसको बहुत साल गुजर गए। आपने कहा चलो बताओ मुझे कोई पुरानी कब्र, तो हज़रत साम की नूह के, हज़रत साम इब्ने नूह, हज़रत नूह के जो तीन बेटे थे हज़रत साम, हाम और याफिस, उनमें से हज़रत साम की कब्र पर ले गए, ये बहुत पुरानी कब्र है, इसमें से ज़िंदा करके बताओ। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। तो हज़रत साम वहाँ से खड़े, ये रिवाज में आता है कि हज़रत साम ऐसे लेटे हुए थे ना, और हज़रत नूह के ज़माने में यानी पहले पुराने ज़माने में जो लोग बूढ़े नहीं होते थे, 1000 साल भी ज़िंदा रहते थे तो वैसे के वैसे ही रहते थे,
है ना, यानी बड़े तो होते थे, जवान होते थे, लेकिन ऐसे ही एक बाल भी सफ़ेद नहीं होता था। तो बाद में हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद से जो है ये बाल सफ़ेद होना हमारे शुरू हुए। तो बहरहाल हज़रत साम को जब हज़रत ईसा ने ज़िंदा किया है ना, तो उनके बाल जो है ना वो सफ़ेद हो गए, सफ़ेद हो गए थे, और वो उठ खड़े हुए, कहा कौन? कहा मैं साम इब्ने नूह है ना, साम इब्ने नूह, यानी 4600 साल पहले इंतकाल हुआ था, 4600 साल पहले वो खड़े हो गए, तो इनके बाल सफ़ेद हो गए थे। तो रिवायतों में आता है कि ये यानी कि जब आवाज़ आई, यानी कि हज़रत ईसा ने कहा कुम बिज़्निल्लाह, तो उन्हें कब्र में आवाज़ दी गई कि अजीब रूहल्लाह है ना, अल्लाह यानी रूहल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जवाब दो। कहते जैसे ही आवाज़ आई ये यानी आँख खोल कर खड़े हो गए इस घबराहट में कि कहीं क़यामत तो नहीं आ गई, और उठ बैठ कर यानी उठ कर खड़े हो गए, कब्र से खड़े हुए, और जब खड़े हुए हैं तो इनके बाल उस घबराहट में कि क़यामत आ गई, बाल सफ़ेद हो गए, एक सेकंड में सफ़ेद हो गए इस डर से कि क़यामत आ गई, इस खौफ में बाल सफ़ेद हो गए, है ना। आजकल लोगों के बाल जो ज़्यादा सफ़ेद हो जाए, देखें मेरे बहुत सफ़ेद हो जाए, ये सब टेंशन में सफ़ेद होते हैं, किसी को नज़ले की वजह से हो जाते हैं सफ़ेद, सर्दी ज़ुकाम हमेशा रहता हो तो सफ़ेद हो जाते हैं, किसी को टेंशन की वजह से सफ़ेद हो जाते, ये टाल भी अक्सर हो जाती है लोगों की, तो वो भी टेंशन में हो जाती है ना, बहुत ज़्यादा टेंशन लेता हो बंदा, बहुत ज़्यादा डिप्रेस होता हो, तो फिर वो टाल भी हो जाता है और बाल सफ़ेद भी जल्दी हो जाते हैं, जवानी में आजकल हो जाते हैं बंदे सफ़ेद। तो कहने के बाद तो आजकल तो हम यानी जज नहीं कर सकते किसी के सफ़ेद बाल देखकर, मत समझना कि तो बहुत बुढ़ा होगा, है ना। लोग मैं आपकी 55 साल तो उम्र होगी, मैं तो तू जा 55 साल किसको बोलते यार, बंदा 55 को पहुंच गया नहीं यार, एक जगह यानी अभी तो मैं 35 ही का था, 35-36 ही का था तब, यानी कि एक जगह तकरीर में गया तो वो बूढ़ा आदमी जो मुझे यानी खिला रहा था, मौलाना खाना खाना आप खाना, फिर पूछता कि आपके यानी कि हो गए 50-55 साल की उम्र तो होगी, मैंने कहा नहीं यार अभी तो मैं 35 का हूँ, है ना, नहीं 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 हो सकता, मैं कहा हूँ यार इतना बूढ़ा दिखता हूँ, है ना, नहीं ऐसा नहीं है, और दूसरे लोग तो नहीं मानते कि मेरी उम्र ज़्यादा होगी, लेकिन उसको ऐसा लगा। बहरहाल तो कहने की बात ये कि आजकल तो हम जो है ना बाल देखकर जज नहीं कर सकते, पूरे बाल सफ़ेद हो गए हों ऐसा हो सकता है, और वो बंदा अभी 25 ही का हो, ऐसा भी हो सकता है, 12-13 साल के बच्चों के भी बाल सरों के सफ़ेद होने लगे हैं, बीमारी भी ऐसी, आजकल खाने पीने भी ऐसे हालात हैं। बहरहाल तो ये हज़रत साम इब्ने नूह को ज़िंदा किया, उनके बाल इसलिए सफ़ेद हो गए, और उसके बाद उन्होंने कहा कि क्या क़यामत आ गई, तो हज़रत ईसा ने कहा नहीं नहीं क़यामत नहीं आई है, क़यामत नहीं आई है, तो उन्होंने यानी बातचीत की, फिर उसके बाद कहा कि भाई मुझे वापस लौटा दो, मैं जहाँ था वहीं पर मुझे जाने दो, हज़रत ईसा ने कहा ठीक है आप लेट जाओ सो जाओ, तो फिर वो लेट गए और सो गए आँख बंद करके, तो फिर इंतकार हो गया वापस, फिर आपको वापस मिले। तो ये एक थे कि जिन्होंने वापस वो लेट गए कब्र में, बाकी तीन वो थे कि जो तो ज़िंदा हुए और ज़िंदगी भी गुजारी, औलादें भी हुई हैं उनकी बाद में, और एक तवील ज़िंदगी गुजारी। तो बहरहाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ये भी एक मौजज़ा था, और एक और मौजज़ा भी आना बाकी है जो इंशाल्लाह हम आइंदा तफसीर में बयान करेंगे, ये हमने यानी कि कुछ मौजज़ात और आपके बयान किए, अभी एक और है उस पर भी इंशाल्लाह कलाम होगा आइंदा, अभी 49 नंबर की आयत बाकी है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।